तो ये आ चुकी है हमारी 8 GB रैम मैक मेमोरी। तो ये रैम मैंने इसलिए ली है क्योंकि मेरा अभी जो लैपटॉप है वो बहुत ही ज़्यादा स्लो हो गया था। आज मैंने अपना काफ़ी सालों बाद, कम से कम 7-8 साल बाद अपना डेस्कटॉप फिर से स्टार्ट किया। तो मेरा डेस्कटॉप भी मेरे लैपटॉप से ज़्यादा तेज़ चल रहा था, तो मतलब मुझे एम्बैरेसमेंट हो गई थी। इसलिए फिर मैंने सोचा कि ये मंगा लेता हूँ। तो ये मुझे पड़ी है 3100 की। अरे यार, अब मेरे को चेक करना है कि ये मैं लगा सकता हूँ खुद। मैंने यूट्यूब में बहुत सारी वीडियोस देखी जिसमें ये अपग्रेड करते हैं मैकबुक, बट मेरे को ठीक नहीं लग रहा है खुद अपग्रेड करना। इसलिए मैं सोच रहा हूँ किसी और से अपग्रेड कराऊँ, मतलब कंप्यूटर का जो टेक्नीशियन है उससे ठीक कराऊँ। तो अब ये टास्क है कि ढूंढना पड़ेगा कौन है, और देखते हैं हमारा लैपटॉप अपग्रेड होता है या नहीं होता है, और होता है तो कितनी स्पीड देता है। ये सब थोड़ी देर में पता चलेगा। बाय। तो पूरी वीडियो देखते रहो। तो यहाँ पे मैं अभी आपको एक टेस्ट करके दिखा रहा हूँ जिसमें आपको पता चल जाएगा कि मेरा लैपटॉप कितना स्लो हो चुका है। मतलब इतना स्लो हो गया है कि बंटी के साबुन से भी स्लो हो गया है। ये यहाँ पे काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है। देखते हैं कितनी देर में खुलता है। लास्ट टाइम जब किया था तो 1 मिनट 10 सेकेंड्स में खुलवाता है। करेक्ट, लास्ट टाइम भी 1 मिनट 10 सेकेंड्स में खुला था, आज भी 1 मिनट 10 सेकेंड्स में खुला है। एक लास्ट ऑटोकैड का भी देख लो कि कितना टाइम लगाता है ऑटोकैड खुलने में, क्योंकि इसमें भी मेरा काम रहता है एज आई एम ए सिविल इंजीनियर। तो ये मैंने ऑन कर दिया स्टॉप वॉच। अब खुला है ये। अभी भी मैं जब तक ये पूरा नहीं खुलेगा तब तक मैं इसको टाइमर स्टॉप नहीं करूँगा। अब खुल गया। पूरा का पूरा 1 मिनट लिया इसने खुलने में। तो मैं इसे कर रहा हूँ शट डाउन और इसको करते हैं अपग्रेड। तो कल मैंने ये डिसाइड किया था कि किसी कंप्यूटर शॉप पे जाऊँगा, वहाँ पे अपनी रैम चेंज करवाऊँगा। बट फिर कल पापा ने बोला कि छोटा सा तो काम है, खुद ही कर ले। तो मैं सोच रहा हूँ कि एक बार खुद ट्राई करता हूँ। इंटरेस्टिंग में बनेगा व्लॉग कि मैंने कैसे किया। मेरे को क्यों ला रहा है? सबको बोल दो हैप्पी। आज क्या है, 5 तारीख है ना? अरे हैप्पी टीचर्स डे। हैप्पी टीचर्स डे सभी टीचर्स को। और मेरी सबसे बड़ी टीचर तो मेरी मम्मी है, तो हैप्पी टीचर्स डे। मेरा बच्चा हंसने की जरूरत नहीं। और ये लगे हुए और आज आपका बेटा टेक्नीशियन बनने वाला है, कंप्यूटर खोलने वाला है। तो देखते हैं आज कि मैं सक्सेसफुल हो पाता हूँ कि नहीं हो पाता हूँ। और सक्सेसफुल नहीं हो पाया तो फिर देहरादून जाना पड़ेगा, और क्या कर सकते हैं। एक काम करो, कपड़ा लाओ, एक साफ कपड़ा, गंदा कपड़ा नहीं, साफ कपड़ा लाओ। आंखें मत दिखाओ, कपड़ा लाओ यार। रैम चेंज कर दी है। ये मेरी पुरानी 2 GB की रैम है। अब चेक करते हैं कि ये स्टार्ट होता है कि नहीं होता। थोड़ा डर लग रहा है, बट 1 2 3 4 गो। चल जा। चल गया। 10 GB हो गई। वाओ! तो मैंने अपग्रेड कर दिया है 4 GB से 10 GB में। तो कंप्यूटर थोड़ा बेटर हुआ है, इतना भी ज़्यादा फास्ट नहीं हुआ है, थोड़ा बेटर हुआ है। क्योंकि मैंने यूट्यूब में जितने भी वीडियोस देखी थी उसमें वो 16 GB करता है अपनी रैम, तो उसमें वो काफ़ी फास्ट चल रहा है। तो बाद में फिर 16 GB कर देंगे कुछ टाइम बाद। अभी 10 GB चला के देखता हूँ कि कैसे चल रहा है। तो फ़िलहाल तो इतना कुछ ड्रास्टिक चेंज नहीं हुआ है, थोड़ा सा स्पीड सही हुई है। मम्मी खुल गया। खुल तो गया। हाँ, ये निकल गया मेरा रैम। सेठी की शादी में यहाँ पे है सीटू हमारी ना से मेरी आवाज कट जाएगी ना यहाँ पर। अबे यार बातें करने में लगे हुए मेरा सारा वो हो जाएगा। फिर मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे भी आ जाएगी, वहाँ पे भी आ जाएगी, दोनों में। दादी को बुला दो इससे अच्छा। आपको भी है ना वीडियो में डांस करना पड़ेगा उसके लिए, तो थोड़ा साइड हो जाओ।